आपको मालूम है हमारा देश और खासकर हमारा पंजाब नशे का गुलाम होता जा रहा है। 16-16 साल 18-18 साल के बच्चे ड्रग्स ले लेकर मर रहे हैं। उनका ड्रग्स उनके माँ बाप नहीं छुड़ा पाए। एसलीपीएस का अधिक ड्रॉप हम नशेड़ी का नशा छुड़ाएंगे। जिनकी नशे मोटी मोटी हो जाती है, देखा है, नशे मोटी मोटी हो जाती है। अब सबकी नशे खुल जाएगी क्योंकि वेंडो का गया है। अभी तक बालों का शैम्पू था, बालों का तेल था, तुम्हारे बाल चमकते नहीं थे इसलिए कंडीशनर भी बना दिया। नेक्स्ट, अभी तक तेल लगाते थे घुटनों में तो तेल कपड़ों में लग जाता था। शिकायत आती थी सर कपड़ों में लगता है, तो जाओ जेल बना दिया है। किसी के कपड़े खराब नहीं होंगे और रिजल्ट पहले से ज्यादा होगा। नेक्स्ट, अब हमारे यहाँ क्या है, अनिल पुरी जी हैं, हमने बनाया प्रोटीन पाउडर। बोले सर ये तो ठीक है पर जिस्म वालों का, वेट लिफ्टरों का भी बना दो। सभी जिम वाले भाइयों सुन लो, तुमने अमेरिका का कचरा खाया होगा, अब हिंदुस्तानी माल खिलाऊंगा, वेट लिफ्टिंग पाउडर। नेक्स्ट, एलर्जी। अब कोई किसी से एलर्जी नहीं करेगा क्योंकि हम एलर्जी खत्म कर देंगे। एलर्जी दो। बहुत से लोगों की खांसी और दमा ठीक नहीं होता, काली खांसी ठीक नहीं होती। चैलेंज है, तुम्हें पता है ना करने वाले लोग इंडिया में हैं, बता दो उन्हें, खांसी ठीक करने की जिम्मेवारी हमारी है। काली हो, पीली हो, काली खांसी हो, पीली हो, लाल हो, गुलाबी हो, सब ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी को भूलने की आदत है, किसी का दिमाग काम नहीं करता, बोलता सर महिपाल सर बड़े इंटेलिजेंट हैं। अब तुम सब इंटेलिजेंट बनोगे क्योंकि मैं ब्रेन डॉग ले आया, सारा काम दिमाग पे करेगा। ओके बस, वात पित्त और कफ कहते हैं बीमारी की जड़ें वात पित्त और कफ। लो तिरफला ना रहेगा, वात ना रहेगा, पित्त ना रहेगा तो चल हटा दे भाई, हो गया।